ये फ्रिज अब बहुत पुराना हो चुका है। जब हेल्स फ्रिज को खोलता है तो उसका हत्था टूट जाता है और वो उदास होकर वहाँ से चला जाता है। हेल्स के हाथ में नए फ्रिज की फोटो देखकर पुराना फ्रिज उदास हो जाता है और उसे लगता है कि हेल्स अब उसे घर से निकाल देगा। फ्रिज तब की फोटो देखकर उदास होता है। जब हेल्स उसे नया लाया था फ्रिज, वो फोटो लगाकर उदास होकर घर से निकल जाता है। जब हेल्स घर पर आता है तो वो फ्रिज उसे दिखाई नहीं देता। हेल्स फ्रिज को ढूंढने बाहर जाता है और उसे वही फोटो मिलता है। वो नए लगे हुए फ्रिजों से उस फ्रिज को देखने का पूछता है। आगे देखने के लिए सब्सक्राइब करके नेक्स्ट पार्ट का वेट करिए।